ट्रीटमेंट के बाद तो ऐसा लगा कि जैसे वो एग्जाम्पल के तौर पर बताओ, जैसे चिड़िया पिंजड़े में रहती है ना, तो यहाँ वहाँ मारती है कि मेरे को बाहर आना है, तो एकदम से उसे जरा सा आप उसे खोलते हो तो एकदम से यार आज़ादी मिलती ना, तो वो आज़ादी मिली मुझे दर्द में, कि भाई एक पीड़ा थी, एकदम से पेच खुल गया, मेरे नसें कहाँ वहाँ तड़प गई एकदम, बिल्कुल सर्कुलेशन यहाँ वहाँ हो गया। ये सब हुआ, काफ़ी मज़ा आ गया। ऐसा लग रहा दोबारा होगा तो फिर तिबारा होते जाए, चौथा होते जाए और रिकवर होते जाओ। बरसों पुरानी जकड़न ठीक हो गई मेरी। कितनी देर में? ये 5 मिनट हुआ, सिर्फ 5 मिनट में मेरी 25 साल की जकड़न यहाँ वहाँ हो गई पूरी। वो तो ये सही पूरे है। अस्तर पंजर एक हो गए।